आज इस फोन को ठीक करने में इतना तकलीफ हो जाएगा मैंने जिंदगी में नहीं सोचा। हुआ क्या था, लेट मी एक्सप्लेन। सुबह सुबह दुकान की ओर जाके और झाड़ू पोछा लगा के बैठा ही था कि तब एक कस्टमर आके बोला, ये मोबाइल का कुछ दिक्कत हो गया, थोड़ा देख। फिर मैंने थोड़ी अच्छी तरह से देखने के बाद पता चलता है इस फोन का डिस्प्ले और बैक पैनल दोनों टूटा हुआ। फिर मैंने दुकान में देखा तो डिस्प्ले मेरे पास अवेलेबल है। फिर क्या, निकल जाता हूँ बाजार में जाके 2-3 दुकान देखने के। फाइनली देख दुकान में मिल जाता, लेकिन थोड़ा रेट ज्यादा। फिर कस्टमर से एडवांस लेके बोला भाई डिस्प्ले तो लेना है। फिर दुकान में आके डिस्प्ले को लगा दिया और बैक पैनल भी लगा। और जाते जाते सुनो भाई सब्सक्राइब भी कर। चलो बोलो खत्म।